ਕਹਿੰਦੇ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ਰਾਬ ਤੋਂ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਦੁੱਧ ਬਣਾ ਦਿੰਦੇ ਹੋਗੇ ਉਹ ਪਹਿਲਾਂ ਸਾਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਕੇ ਦਿਖਾ। ਹੁਣ ਇਹੀ ਸ਼ਰਾਬ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਆਪਾਂ ਲਓ ਜੀ ਬਾਬਾ ਨਿੰਬੂ ਚੱਕਦਾ ਨਿੰਬੂ ਕੱਟਦਾ ਲਓ ਜੀ ਆਹ ਨਿੰਬੂ ਤੋਂ ਖੂਨ ਨਿਕਲਿਆ ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਆਹ ਸੀਨ ਕੋਈ ਵਿਅਕਤੀ ਬੈ ਦੇਖੂਗਾ ਆਹ ਚੀਜ਼ ਦੇਖੂਗਾ ਜਦੋਂ ਤਾਂ ਕੁਦਰਤੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਬੰਦਾ ਦਹਿਸ਼ਤ ਚੱਲ ਜਾਊ ਠੀਕ ਹੈ ਅਤੇ ਫਿਰ ਉਹ ਕੋਈ ਕਹੂਗਾ ਕਿ ਬਾਬਾ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਬਚਾਉਣ ਆਏ ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਬਚਾ ਲਓ ਸਾਨੂੰ ਜਿਵੇਂ ਵੀ ਵੱਜਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਫਿਰ ਬਾਬਾ ਜਿੰਨਾ ਮਰਜ਼ੀ 51,000 ਲੈ ਲੈ ਚਾਹੇ ਲੱਖ ਲੈ ਲੈ ਚਾਹੇ ਦੋ ਪਰ ਜਦੋਂ ਇਹ ਕਲਾ ਇਹਨਾਂ ਪਖੰਡੀ ਲੋਕਾਂ ਕੋਲ ਇਹਨਾਂ ਤਾਂਤਰਿਕ ਬਾਬਿਆਂ ਲੋਕਾਂ ਕੋਲ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਫਿਰ ਇਸ ਕਲਾ ਦਾ ਦੁਰਉਪਯੋਗ ਕਰਕੇ ਸਾਡੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਆਰਥਿਕ ਮਾਨਸਿਕ ਅਤੇ ਹੋਰ ਕਈ ਪ੍ਰਕਾਰ ਦੀ ਲੁੱਟ ਕਰਦੇ ਨੇ ਇਹ ਵੀ ਇਹ ਕੋਈ ਜਾਦੂ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਮੰਤਰ ਨਹੀਂ ਅਤੇ ਕੋਈ ਸ਼ਕਤੀਆਂ ਨਹੀਂ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਦੱਸ ਅਸੀਂ ਸਾਡੀਆਂ 23 ਸ਼ਰਤਾਂ ਨੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਸਾਡੀ 23 ਸ਼ਰਤਾਂ 'ਚੋਂ ਇੱਕ ਵੀ ਸ਼ਰਤ ਪੂਰੀ ਕਰਕੇ ਦਿਖਾ ਦੇ ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ 5,00,000 ਰੁਪਏ ਦਾ ਇਨਾਮ ਦੇਵਾਂਗੇ ਆਹ ਹੁਣ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਦੀਵਾ ਪਿਆ ਖਾਲੀ ਹੈ ਆਹ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਬੱਤੀ ਹੈ ਆਪਾਂ ਦੀਵੇ 'ਚ ਰੱਖ ਲਈ ਆਹ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਾੜਾ ਜਿਹਾ ਪੀ ਕੇ ਦਿਖਾ ਦਿੰਦਾ ਆਮ ਨਾਰਮਲ ਪਾਣੀ ਹੈ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਰਨਾ ਹੈਗਾ ਇਹ ਪਾਣੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਆ ਲਓ ਜੀ ਆਪਾਂ ਦੀਵੇ 'ਚ ਪਾਤਾ ਹੁਣ ਆਮ ਤੌਰ 'ਤੇ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਦੀਵਾ ਜਾਂ ਤਾਂ ਸਰੋਂ ਦੇ ਤੇਲ ਨਾਲ ਜਗੂਗਾ ਜਾਂ ਘਿਓ ਨਾਲ ਜਗੂਗਾ ਮਤਲਬ ਓਇਲ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈਗਾ ਪਰ ਬਾਬੇ ਨੇ ਕੀ ਕਰਿਆ ਬਾਬੇ ਨੇ ਪਾਣੀ ਪਾਇਆ ਇਹਦੇ 'ਚ ਲਓ ਜੀ ਪਾਣੀ ਨਾਲ ਦੀਵਾ ਜਗਾ ਪਾਣੀ ਨਾਲ ਦੀਵਾ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਜੱਗ ਹੈ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੋਇਆਗਾ ਇਹ ਦੇਖੋ ਜੀ ਲਓ ਜੀ ਇਹ ਫਿਰ ਭਰ ਗਿਆ ਅੱਜ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਚੈਨਲ ਦੇ ਮਾਧਿਅਮ ਰਾਹੀਂ ਇਹ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਮੈਂ ਕਰਕੇ ਦਿਖਾਊਂਗਾ ਔਰ ਦੱਸੂੰਗਾ ਵੀ ਪ੍ਰੈਕਟੀਕਲ ਦੱਸੂੰਗਾ ਵੀ ਇਹ ਹੈ ਕੀ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਐਨ ਆਰ ਆਈ ਪੰਜਾਬੀ ਟੀ ਵੀ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਅਤੇ ਮੈਂ ਵੀਰਪਾਲ ਸ਼ੇਰਗਿੱਲ 21ਵੀਂ ਸਦੀ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਅਤੇ ਫਿਰ ਵੀ ਸਾਡੇ ਲੋਕ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਭਾਰਤ ਵਾਸੀ ਨੇ ਗੇ ਵਹਿਮਾਂ ਭਰਮਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਨੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਫਸੇ ਨੇ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵਹਿਮਾਂ ਭਰਮਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕੱਢਣ ਦੇ ਲਈ ਬਹੁਤ ਲੋਕ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜੱਦੋ ਜਹਿਦ ਕਰਦੇ ਨੇ ਗੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਨੇ ਪਰ ਫਿਰ ਵੀ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਇਹ ਭਾਰਤ ਵਾਸੀ ਨੇ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਪਖੰਡੀ ਬਾਬੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਗੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਮੇਸ਼ਾ ਫਸ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਐਸੇ ਪਖੰਡੇ ਬਾਬੇ ਕਰਦੇ ਨੇ ਗੇ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਬਾਬਿਆਂ ਦੇ ਪਖੰਡਾਂ ਦੀ ਪੋਲ ਖੋਲ੍ਹਣ ਦੇ ਲਈ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਤਰਕਸ਼ੀਲ ਸੁਸਾਇਟੀ ਦੇ ਮੈਂਬਰ ਦੇ ਕੋਲ ਪਹੁੰਚੇ ਹਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਜਸਵੀਰ ਸੋਨੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ ਅਤੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਹੋਰ ਖਾਸ ਦੱਸਦਾ ਕਿ ਇਹ ਬੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਸ਼ਰਾਬ ਤੋਂ ਦੁੱਧ ਬਣਾ ਦਿੰਦਾ ਹੈਗਾ ਬਹੁਤ ਚਮਤਕਾਰੀ ਜਿਹੜੇ ਬਾਬੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇਗੇ ਉਹ ਕਦੇ ਕਦੇ ਸਾਨੂੰ ਅਜਿਹਾ ਕੁਛ ਕਰਕੇ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਬਾਬਿਆਂ ਦੀ ਇੱਕ ਪੋਲ ਅੱਜ ਜ਼ਰੂਰ ਖੋਲ੍ਹਾਂਗੇ ਵੀਡੀਓ ਅਖੀਰ ਤੱਕ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਰੂਰ ਦੇਖਿਓ ਅਤੇ ਇਹਨੂੰ ਸ਼ੇਅਰ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਕਰ ਦਿਓ ਤਾਂ ਜੋ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਇਹਨਾਂ ਬਾਬਿਆਂ ਦੇ ਜੰਗਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਸ ਜਾਂਦੇ ਨੇਗੇ ਇਹ ਬਾਬੇ ਭੋਲੇ ਭਾਲੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਬਹਿਲਾ ਫੁਸਲਾ ਲੈਂਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਜੋ ਉਹ ਥੋੜ੍ਹੇ ਬਹੁਤੇ ਸੁਚੇਤ ਹੋ ਸਕਣ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਸਰ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਕੀ ਹਾਲ ਚਾਲ ਨੇ ਸਰ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਮੈਮ ਅਤੇ ਸਰ ਅੱਜ ਵੀ ਸਾਡੇ 21ਵੀਂ ਸਦੀ ਦਾ ਯੁੱਗ ਹੈਗਾ ਲੋਕ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ 'ਤੇ ਬਹੁਤ ਸਰਗਰਮ ਨੇਗੇ ਪਰ ਫਿਰ ਵੀ ਲੋਕ ਸਾਡੇ ਇਹ ਬਾਬੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਬਾਬਿਆਂ ਦੇ ਚੰਗਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਸਦੇ ਹੀ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇਗੇ ਇਹ ਬਾਬੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਹੁਤਾ ਚਮਤਕਾਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਰਕੇ ਦਿਖਾ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਲੋਕ ਉਹਨਾਂ ਪਿੱਛੇ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਹਾਂ ਮੈਂ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹਿਣੀ ਚਾਹੂੰਗਾ ਕਿ ਇਹ ਕੋਈ ਚਮਤਕਾਰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਇਹਨਾਂ ਬਾਬਿਆਂ ਕੋਲ ਕਿਸੇ ਪ੍ਰਕਾਰ ਦੇ ਅਸਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਬਾਬੇ ਕੁਛ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਇਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਵਿਗਿਆਨਕ ਪੱਖ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਵਿਗਿਆਨਕ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਇਹ ਚਮਤਕਾਰ ਕਰਕੇ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਆ ਜਿਵੇਂ ਕੋਈ ਸ਼ਰਾਬ ਨੂੰ ਪਾਣੀ 'ਚ ਬਦਲਣਾ ਪਾਣੀ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਚੀਜ਼ 'ਚ ਕਨਵਰਟ ਕਰ ਦੇਣਾ ਤਾਂ ਇਹ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਇੱਕ ਵਿਗਿਆਨਿਕ ਦੇ ਨਾਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈਗਾ ਵਿਗਿਆਨਿਕ ਨਜ਼ਰੀਏ ਨਾਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈਗਾ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਰਸਾਇਣਿਕ ਕਿਰਿਆਵਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈਗਾ ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਹੈਗਾ ਪਰ ਇੱਥੇ ਸਮੱਸਿਆ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡੇ ਲੋਕ ਜਿਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਇੰਸ ਪੜ੍ਹੀ ਵੀ ਹੈ ਸਾਇੰਸ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੈ ਕਰਦੇ ਆ ਸਾਇੰਸ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਆ ਸਾਇੰਸ ਨੂੰ ਵਰਤਦੇ ਵੀ ਹੈ ਪਰ ਉਹ ਪ੍ਰੈਕਟੀਕਲੀ ਸਾਇੰਸ ਬਾਰੇ ਕੋਈ ਬਹੁਤਾ ਸੁਚੇਤ ਨਹੀਂ ਹੈ ਪਰ ਇਹ ਬਾਬੇ ਇਹਨਾਂ ਗੱਲਾਂ ਨੂੰ ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਜਾਣਦੇ ਆ
तो फिर जो कोई बाबा कोई तंत्रक साह जो सी यह कुछ करके दिखा दिंदा लोगों के कट्ठ के कट्ठिया हुए तो लोगों को लगता भी वाकई बाबे को गैबी शक्ति है ये कोई शक्तियां बस की हुई हैं ये चमत्कार है भी बाबे ने शराब को पानी से बदलता बाबे ने जरा शराब को दुध से बदलता ज दुध के जरा जग दुध का भरया सीगा वो बाबे ने कित मतलब मुठ्ठी के गायब करता या किसी कागज़ से गायब करता तो इदा का सारा कुछ इनू असी एक जादू है और इनू कला भी कह सकते हैं असी अक्सर तौर पर असं कहने होंने कि जादू ना काला ना चिट्टा जादू हथ सफाई किया जादू की कला हैगी है पर जो ये कला इन्हां पखंडी लोगों को इन्हां तांत्रिक बाबियां लोगों को आ जाती है तो फिर इस कला का दुरुपयोग करके साडे लोगों की आर्थिक मानसिक तो होर कई प्रकार की लुट करते हैं ये लोगों गुमराह करते लोगों अंधविश्वासों में पाते हैं तो यही कला जो हूँ साढ़े जो लोग तरक्सल सिटी पंजाब है असी 1984 सोसायटी बनाई सी मैं तकरीबन 86-87 आया सी मैंने 32-32 साल हो गए तो असी यही प्रचार करते आए हैं लोगों के असी स्टेजा पर जाने हैं मैं पिछले समय के 2014 तो लेकर 16 तक पूरे पंजाब घूमया बहुत सारिया स्टेजा की मैं विद्यक अदारे भी गया मैं हर एक थान तो उत्थे जाके मैं सब कुछ दिखाया लोगों को समझाया भी ये पिछले विज्ञान काम करता है ये पिछले साइंस काम करती है ये पिछले टैक्नोलॉजी काम करती है तो ये पिछले कोई चमत्कार नहीं है तो कोई गैबी शक्ति नहीं है पर वो बाबे कई अजिहां ट्रिकां कर देंदे नेगे कि जिदे करके लोग उन्होंने विश्वास जरूर कर लेंदे नेगे वो किवें करदे ने वो कुछ करके जरूर दिखाओ सानू तां जो लोगों को भी पता लग सके कि वो बाबे किहड़े चमत्कार ने ते किवें वो लोगों को पागल बनाउंदे ने हाँ जी अज मैं तुहाडे चैनल के माध्यम राही ये सारा कुछ मैं करके दिखाऊँगा और दसूँगा भी प्रैक्टिकली दसूँगा भी है कि ये पिछे कि ये कारण काम करते कि लॉजिक काम करते तो यही गल है भी यही चीज़ा जो ये बाबे करते हैं ये चमत्कार बन जाता है असी साढ़े हुण मैं कल्ला नहीं भी मैं ही कर रहा पंजाब दे साढ़े सैकड़े वर्कर जिहड़े हैगे आ इह सारे ट्रैक करके लिखाउंदे आ हरेक थां दे उत्ते ते उत्थे असी इक्को गल कहने आ भी भाई इहदे पिछे कोई चमत्कार नहीं आ कोई ते मंत्र नहीं आ कुछ नहीं गा इह सिर्फ एक विज्ञान है एक साइंस है टैक्नोलॉजी है कला हैगी है इहनूं सिखण दी लोड़ है ठीक है ते इस करके असी अज करके भी दिखावांगे नाल नाल तुहानूं दस्सांगे भी इह हुंदा किवें हैगा बिल्कुल ते कहंदे तुसी शराब तो जड़ा वो दुध बना देने होंगे वो पहला सानू जरूर करके दिखाओ जी हाँ मैं उस तो पहला मैं एक होर ट्रिक जो थोनू करना चाहुंदा सी आपां वो भी बना के दिखाने हैं तो वो ट्रिक मैं थोनू पहला करना चाहुंदा जरूर हाँ मेरे को एक थाली है ये चाह कौली पई है हाँ मेरे को एक रुमाल पिया है इस कौली नूं मैं ढक दिता रुमाल दे नाल थाली नूं ढक दिता ये जिहड़ा हैगा मेरा सहायक है इधर आ जाओ ये कौली नूं तुसीं चको चक लो जी ये कौली इहनां दे हत्थ 'च आ गई है थाली दे विच आपां कौली रखी सी इहनां 'च हत्थ 'च आ गई आपां देखदे हां थोड़े हत्थ 'च आ कौली लो जी कौली कित्थे गई हाँ बहुत वधिया बेटा सवाल किया तो और असी यही गल कहने कि जिहड़ा सवाल तुसी किया भी कौली कित्थे गई असी कहने भी साढ़े लोग ये सवाल करना उन्हां बाबिआं नूं करना भी बई दस कौली कित्थे गई अगला हजे मैं तुहानूं होर दस दांगा दिखाउणा ते मैं अपने कैमरामैन जी कहूँगा कि वह सामने बैग पिया वो जरूर दिखाउण उधर कैमरा घुमा के वो बेंच दे उत्ते बैग पिया हाँ वो बैग लिया चाके कहके हाँ मुंडा बैग लेके आउंदा रख दो जी इत्थे रख दो मेज ते हाँ जी आप कौली सीगी थाली दे विच रखी हुई उत्ते आपां रुमाल दिता ते ये मुंडे दे हत्थ 'च आपां कौली फड़ाई है जो मैं रुमाल कढ़िया कौली गायब होगी हुण कौली कित्थे हो सकदी है तुहाडे कैमरे ने देखा भी मेरा जिहड़ा ये बैग सीगा ये उत्थे मेज दे उत्ते पिया सीगा तो ऐ कर करके देख होल के ये कौली तो नहीं कितने इधर हाँ खोल के देख समारक हैगी है नहीं है ये तीन चार जेबा कि होर जेब से फरोल के देख हैगी है कितने इधरले पासे भी जेबा है बहर है जिप खोल हाँ जिप खोल के देख सारे कितने देख लो समार के बिल्कुल बैग दे कडो बहर कडो लो जी ये कौली उतों गायब की बैग के निकले जो कि बैग सतों काफ़ी दूर पिया किमें हो बैग बहुत दूर पिया कौली बैग के किमें चली गई हाँ जी यही बस एक हेरा फेरी है एक चलाकी है एक धोखा है तो
तो यही धोखा यही हेराफेरी यही चलाकी जिहड़े साडे इह बाबे ने तांत्रक ने जोशी ने जो होर जिन्ने भी इह बैठे ने जिहड़े कहिंदे साडे कोले चमत्कार है साडे कोले मतलब जिहड़ी हैगी आ गैबी शक्तियां ने वो यही हेराफेरियां करदे ने मैं भी इक हेराफेरी कीती है। तो ये कौली सारा कुछ जिहड़ा गा पहले ही तैयार किया हुआ समान हैगा और बाबे भी इस तरह पहले समान तैयार करके रखते हैं। सो ये कोई चमत्कार नहीं कोई गैबी शक्ति नहीं है। सो ये जी कौली थोड़े सामने आ गई है तो इदा के ट्रिक करके बाबे दिखाते हैं। तो वो जो ट्रिक आम लोगों नहीं पता होंगे हूँ जे इतें मेरे सामने 150 बंदा बैठा हों मूहरे तो आही ट्रिक मैं कौली गैब करके तो उतो जाके जे 100 फुट तो बैग के कढ दिता कौली भी वह कौली पई है थोड़े सामने कढ़ाई है कैमरे के सामने कढ़ाई है बैग के तो लोगों ने मेरे पैरी डिग पैना सी बाबा बड़ा पहुँचा है इतने ने कौली रुमाल ना गैब की तो उ बैग चो कढ़ती है। कोई शक्तियों नाल नहीं हुंदा ये हेराफेरी ना हो चलाकी ना हो तो मैं चलाकी की एक लिया की चलाकी सी उस बारे जरूर दसो ये भी दसो कि यह हुंदा किवें ये पहले तो ही मेरी कौली कपा के रखी सी कौली एक नहीं सी कौलियां दो सी जिहड़ी कौली मैं रुमाल च गायब की होर सी उहदे नाल दी ही कौली बैग दे विच पई सी पहला पा के रख दी इत्थे मैं कौली लुको ली तो उत्थों जाके मैं जिहड़ी कौली कढ़वा दी। बिल्कुल तो होर बहुत सारिया अजिहियां जिहड़ियां ट्रिक्स नेगे वह बाबे करदे नेगे तो वह जरूर करके दिखाओ सानू। हाँ जी हुण जिहड़ा कि सब तो वड्डा चल रहा जिहड़ा बाबयां दे विच जिहड़ा एक चल रहा ट्रेंड सोशल मीडिया उत्ते चल रहा काफ़ी लंबे समय तो वो हैगा ये शराब है। एक बाबा हैगा वो की करता है इदा करके गिलास से शराब पाँदा शराब पा के ए हथ रखता उत्ते हिला गिलास में शराब जी है पानी से बदल जाती है। तो वह की कहता है कोई उधर का साउथ के इलाके का है भाषा का मैं समझ नहीं लेकिन वो हरकतों तो मैं लगे भी बाबा अपने आप को चमत्कारी सिद्ध करने की कोशिश कर रहा है ये दिखाने की कोशिश कर रहा है कि मेरे को गैबी शक्तियां ने। मैं कहना कोई गैबी शक्तियां नहीं अज मैं थोड़े चैनल के उत्ते कैमरे के सामने यही शराब जिवें बाबे ने पानी च बदली है इस तरह यही शराब मैं जी शराब हैगी है इन मैं गिलास के पावगा तो ये जी शराब है ये पानी के बदल जानी है। ये शराब गिलास के पाई जा रही हैगी तुसी वेख सकते हो कि जी शराब हैगी गिलास के पा दिता गया तो कहा जाता है कि जल्द तो जल्द यह शराब है जी दुध के तब्दील हो जूगी बन जूगा यदा दुध। हाँ जी यदा दुध भी बन जूगा यदा दुध भी बना के दिखाऊंगा तो इस तरह वो बाबे ने पानी बनाया है शराब का जिम्मे मैं बनाता हूँ बाबे ने तो आप गैबी शक्तियां प्रगट करती भी मैं गैबी शक्तियों का मालक बन गया भी मैं शराब में पानी च बलदा पर मैं कहना नहीं मैं तुहाडे चैनल के राही मैं लोगों तक गल कहनी चाहना है भी ये कोई गैबी शक्ति ना कोई चमत्कार नहीं है एक हेराफेरी है एक चलाकी है एक धोखा है तो यह एक जिहड़ा है विज्ञानिक तरीके एक रसायनिक क्रिया के नाल जी है ये शराब जी है पानी के बदली हैगी है। अगला जिहड़ा मैं शराब में दुध के भी बदल के दिखा शराब नू पानी दे विच इन्हां ने बदलता है तो हुण यही शराब नू ना ये पंजाब संतरा लिखा हुआ है मेरे हिसाब नाल मोटा संतरा होना है तो ये शराब नू हुण ये दुध दे विच बदल के दिखाउणगे। हुण यही शराब जिहड़ी हैगी है आपां लो जी तुसी देख सकते हो कि शराब पै रही है गिलास दे विच पर दुध बन रहा गा तुसी तस्वीरां दे विच साफ देख सकते हो कि शराब पाई सीगी इस गिलास दे विच पर यह दुध दे विच तब्दील हो गई है। बहुत चमत्कारी बाबे हुंदे ने जिहड़े वह अजिहा कुछ करके दिखाउंदे ने। हाँ जी वह अजिहा कुछ करके दिखाउंदे ने असल दे विच इहदे विच कुछ नहीं गा एक कैमिकल रिएक्शन है पानी बदलिया वह भी कैमिकल रिएक्शन नाल बदलिया जे दुध बदलिया तो यह भी जिहड़ा कैमिकल रिएक्शन नाल बदलिया तो इत्थे उह तुहानूं दस दईए भी आह जिहड़ी शराब है असल दे विच शराब नहीं है। हुण इत्थे सवाल की खड़ा हुंदा हैगा कि जदों वह मतलब बाबे इदां दा कुछ करदे आ तां उह की करदे आ कि इस तरह लोग बैठे ने सामने वह सारा कुछ बना रहे ने पानी च बदल लिया दुध च बदल लिया होर बदल लिया तो लोग जिहड़े हैगे आ वह मतलब बैठे है फिर बाबे मूहरे हाथ जोड़ के बन के बैठे भी बाबा बल्ले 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 बाबा बड़ा चमत्कार रहा है बाबा वो कर रहा है इस कुछ साढ़े लोगों की भी गलती है कि वह सवाल नहीं करते हैं उन्होंने गलों के आ जाते। हाँ जी हाँ जी तो उन्होंने मतलब सवाल नहीं करते गए लोग क्योंकि वह सवाल कर एक मैं ये चीज़ दस दिना तुम्हें सवाल ना करन का कारण की है कि साढ़े लोगों के मानसिक दे मानसिक तौर देते इन्ने ये गैबी शक्तियां दे करके चमत्कारा कह के होर कह के इन्ने लोग डरा दिते गए मानसिक तौर पर इन्हें डरे हुए भी कोई इन्नी हिम्मत ही नहीं करता करन दी भी जे असीं बाबा जी सवाल करता बाबा जी पता नहीं की कर दो साडा
ਸਾਡਾ ਕੋਈ ਨੁਕਸਾਨ ਨਾ ਕਰਦੇ, ਸਾਡੇ ਮਗਰ ਭੂਤਾਂ ਨਾ ਲਾਦੇ, ਸਾਡੇ ਮਗਰ ਪ੍ਰੇਤਾਂ ਨਾ ਲਾਦੇ, ਸਾਡਾ ਕੋਈ ਉਹ ਨਾ ਕਰਦੇ, ਅਤੇ ਇੰਨਾ ਡਰ ਜਿਹੜਾ ਬੈਠਾ ਹੋਇਆ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਦਿਮਾਗ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਅਤੇ ਉਹ ਉਹੀ ਸਵਾਲ ਕਰਦਾ ਹੈ ਸਾਡੇ ਵਰਗੇ ਜਿਹੜੇ ਤਰਕਸ਼ੀਲ, ਉਹੀ ਸਵਾਲ ਕਰਦੇ ਆ। ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚੈਲੰਜ ਕੀਤਾ ਹੈ ਤਰਕਸ਼ੀਲ ਸੁਸਾਇਟੀ ਵੱਲੋਂ, 5 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਦਾ ਨਾਮ ਰੱਖਿਆ ਸੀ, 36 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ, ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਬਾਬੇ ਆਏ ਵੀ ਹੈ, 10 ਅਸੀਂ ਸਾਡੀਆਂ 23 ਸ਼ਰਤਾਂ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਡੀ 23 ਸ਼ਰਤਾਂ 'ਚ ਇੱਕ ਵੀ ਸ਼ਰਤ ਪੂਰੀ ਕਰਕੇ ਦਿਖਾ ਦੇ, ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ 5 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਦਾ ਨਾਮ ਦੇਵਾਂਗੇ, ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਇਕੱਠ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ, ਕਿਸੇ ਚੈਨਲ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ। 10,000 ਰੁਪਇਆ ਅਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜਮਾਨਤ ਜਮ੍ਹਾਂ ਕਰਾਉਣੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਤਾਂ ਕਈ ਬਾਬੇ 10,000 ਰੁਪਇਆ ਜਮਾਨਤ ਜਮ੍ਹਾਂ ਕਰਾ ਕੇ ਮੌਕੇ 'ਤੇ ਨਹੀਂ ਆਏ, ਭੱਜ ਗਏ। ਪਰ ਹੁੰਦਾ ਕੀ ਹੈਗਾ, ਇਹਦਾ ਹੁਣ ਕਾਰਨ ਕੀ ਹੈ, ਜੇ ਉਹੀ ਆਹ ਸ਼ਰਾਬ ਦੀ ਬੋਤਲ ਬਾਬੇ ਨੂੰ ਲਿਆ ਕੇ ਫੜਾ ਦਿਓ ਠੇਕੇ ਤੋਂ, ਵੀ ਬਾਬਾ ਆਹ ਸ਼ਰਾਬ ਨੂੰ ਪਾਣੀ 'ਚ ਬਦਲ, ਦੁੱਧ 'ਚ ਬਦਲ, ਨਹੀਂ ਬਦਲ, ਇਹੀ ਸ਼ਰਾਬ ਮੈਨੂੰ ਲਿਆ ਕੇ ਫੜਾ ਦਿਓ ਠੇਕੇ ਤੋਂ, ਅਸਲੀ ਮੈਥੋਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਬਦਲਦੀ ਹੈ। ਪਰ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਆਮ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਮੈਂ ਕੈਮੀਕਲ ਬਣਾ ਕੇ, ਕੈਮੀਕਲ ਪਾ ਕੇ ਤਿਆਰ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕੈਮੀਕਲ ਪਾਇਆ ਪਾਣੀ ਵਾਲੇ, ਅਤੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕੈਮੀਕਲ ਪਾਇਆ, ਇਦੋਂ ਵੱਡਾ ਕੋਈ ਅਸੀਂ ਕਰਕੇ। ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਸਾਡਾ ਇੱਕ ਸ਼ਰਤ ਇਹ ਵੀ, 23 ਸ਼ਰਤਾਂ 'ਚ ਇੱਕ ਸ਼ਰਤ ਇਹ ਵੀ ਹੈ ਵੀ ਸ਼ਰਾਬ ਨੂੰ ਪੈਟਰੋਲ 'ਚ ਬਦਲ ਕੇ ਦਿਖਾ ਦੇ, ਸ਼ਰਾਬ ਨੂੰ ਪਾਣੀ 'ਚ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਚੀਜ਼ ਬਦਲ ਕੇ ਦਿਖਾ ਦੇ, 23 ਸ਼ਰਤਾਂ ਸਾਡੀ ਇੱਕ ਇਹ ਸ਼ਰਤ ਵੀ ਹੈ। ਅਤੇ ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਕਰਕੇ ਦਿਖਾਉਣਗੇ ਤਾਂ ਫਿਰ ਕਹਿਣਗੇ ਤੂੰ ਤਾਂ ਆਪ ਬਦਲੀ ਜਾਂਦਾ ਯਾਰ, ਤਾਂ ਇਹਦਾ ਸਵਾਲ ਇਹ ਹੈ ਵੀ ਇਹ ਸ਼ਰਾਬ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਅਸਲੀ ਸ਼ਰਾਬ ਤੁਸੀਂ ਬਦਲ ਲਿਓ, ਸਾਨੂੰ ਬਦਲ ਕੇ ਦਿਖਾ। ਜਿਹੜੀ ਅਸਲੀ ਸ਼ਰਾਬ ਹੈ ਉਹ ਨਹੀਂ ਬਦਲੀ ਜਾਏਗੀ, ਇਹ ਤਾਂ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਕੈਮੀਕਲ ਹੈ, ਕੈਮੀਕਲ ਹੈ, ਕੈਮੀਕਲ ਦਾ ਰਿਐਕਸ਼ਨ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਹੋਣਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ। ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਕਾਰਨ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਆ, ਇਹਨਾਂ ਕਾਰਨ ਸਾਡੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ। ਸਾਡੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਠੀਕ ਹੈ, ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਸਾਡੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਵਿਗਿਆਨ ਪੜ੍ਹ ਲਈ, ਸਾਇੰਸ ਪੜ੍ਹ ਲਈ, ਅਤੇ ਇੱਕ ਅਸੀਂ ਇਹ ਗੱਲ ਵੀ ਕਰਦੇ ਹੈਗੇ ਵੀ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਮਤਲਬ ਅੱਜ ਜਿਹੜੇ ਅੰਧ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਹੈ ਉਹ ਮਤਲਬ ਅਨਪੜ੍ਹ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਅੰਧ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਨੇ, ਅਤੇ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਆ ਉਹ, ਅੱਜ ਤਾਂ ਲੋਕ ਪੜ੍ਹ ਗਏ ਹੋਰ ਕਰਕੇ ਵੀ ਬਹੁਤ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਲੋਕ ਨੇ, ਪਰ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਅੱਜ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਪਹਿਲੇ ਪੁਰਾਣੇ ਸਮੇਂ ਨਾਲੋਂ ਵੀ, ਪੁਰਾਣੀਆਂ ਸਦੀਆਂ ਨਾਲੋਂ ਵੀ ਅੰਧ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਧੇ ਹੈ, ਘਟੇ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਕਾਰਨ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਆ, ਵਿਗਿਆਨ ਕੰਮ ਕਰਦਾ, ਸਾਇੰਸ ਕੰਮ ਕਰਦੀ ਆ, ਉਹ ਬਾਬਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈਗਾ, ਅਤੇ ਬਾਬੇ ਉਹ ਲਾ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਮਗਰ ਲਾ ਲੈਂਦੇ ਦਿਖਾ ਕੇ ਉਹ, ਅਤੇ ਉਹ ਅਕਸਰ ਟਰੈਕ ਹੀ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਕਿ ਲੋਕ ਮਤਲਬ ਦੇਖ ਕੇ ਹੈਰਾਨ ਰਹਿ ਜਾਂਦੇ ਵੀ ਇਹ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਹੋਇਆ ਕਿਵੇਂ, ਠੀਕ ਹੈ, ਵੀ ਇਹ ਸੰਭਵ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਆਹ ਹੁਣ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਇੱਕ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਪਿਆ ਨਿੰਬੂ ਆ ਜਾਂ ਇੱਕ ਚਾਕੂ ਆ, ਔਰ ਇਹ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਬਾਬੇ ਕਰਦੇ ਆ, ਔਰ ਇੱਕ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਟਰਿੱਕ ਹੈ ਇਹ ਕਿ ਜਿਹਨੂੰ ਡਰਾ ਕੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਲੁੱਟ ਕਰਦੇ ਆ। ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਕਰਨਾ, ਨਿੰਬੂ ਕੱਟਦੇ ਆ, ਨਿੰਬੂ ਕੱਟਿਆ, ਨੋਰਮਲ ਨਿੰਬੂ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਨਿੰਬੂ ਪਾਣੀ ਬਣਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਕੱਟਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਕਹੋਗੇ ਇਹ 'ਚ ਕੀ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਹੈ। ਹੁਣ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਬਾਬਿਆਂ ਕੋਲ ਕੋਈ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਬੈਠਾ ਹੁੰਦਾ, ਲੋਕ ਬੈਠੇ ਆ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਵੇ, ਬਾਬੇ ਆਉਂਦੇ ਆ, ਬਾਬਾ ਕੋਲ ਕੋਈ ਆ ਗਿਆ ਵੀ ਬਾਬਾ ਜੀ ਬਹੁਤ ਔਖੇ ਆ ਜੀ, ਬੜਾ ਸਾਡੇ ਤਾਂ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਮੱਸਿਆ ਬੜੀਆਂ ਹੋ ਰਹੀਆਂ, ਫਿਰ ਬਾਬਾ ਕੀ ਕਰਦਾ, ਫਿਰ ਬਾਬੇ ਕੋਲ ਪਲੇਟ 'ਚ ਨਿੰਬੂ ਪਏ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਬਾਬਾ ਨਿੰਬੂ ਚੱਕਦਾ, ਨਿੰਬੂ ਕੱਟਦਾ, ਲਓ ਜੀ ਆ ਨਿੰਬੂ 'ਚੋਂ ਖੂਨ ਨਿਕਲਿਆ ਜੀ। ਇਹ ਕਿੱਦਾਂ ਹੋਇਆ? ਹੁਣ ਉਹ ਕੀ ਕਰੂਗਾ ਜਦੋਂ ਆਹ ਨਿਕਲਿਆ, ਉਹ ਭਾਈ ਤੇਰੇ ਤਾਂ ਘਰੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਕਿਸੇ ਨੇ ਚੀਜ਼ ਛੱਡੀ ਹੋਈ ਆ ਤੇਰੇ ਵਿਰੋਧੀ ਨੇ, ਅਤੇ ਤੇਰੇ ਘਰ ਦੇ ਜੀ ਦਾ ਵੀ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਤੇਰਾ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਆਹ ਸੀਨ ਕੋਈ ਵਿਅਕਤੀ ਦੇਖੂਗਾ, ਆਹ ਚੀਜ਼ ਦੇਖੂਗਾ ਜਦੋਂ, ਤਾਂ ਕੁਦਰਤੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਬੰਦਾ ਦਹਿਸ਼ਤ 'ਚ ਆ ਜਾਊਗਾ। ਬਿਲਕੁਲ ਬਿਲਕੁਲ, ਠੀਕ ਹੈ। ਅਤੇ ਫਿਰ ਉਹ ਕੋਈ ਕਹੂਗਾ ਵੀ ਬਾਬਾ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਬਚਾਉਣ ਆਏ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਬਚਾ ਲਓ ਸਾਨੂੰ, ਜਿਵੇਂ ਵੀ ਵੱਜਦਾ ਹੈਗਾ। ਅਤੇ ਫਿਰ ਬਾਬਾ ਜਿੰਨਾ ਮਰਜ਼ੀ 51,000 ਲੈ ਲਏ, ਚਾਹੇ 1,00,000 ਲੈ ਲਏ, ਚਾਹੇ 2,00,000 ਲੈ ਲਏ, ਬਹੁਤ ਪੈਸਿਆਂ ਦੀ ਡਿਮਾਂਡ। ਇੱਕ ਸੀਨ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਬਹੁਤ ਹੀ ਮਨੁੱਖ ਦੇ ਅੰਦਰ ਦਹਿਸ਼ਤ ਪੈਦਾ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਅਤੇ ਜੇ ਅੱਜ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਗੱਲ ਕਹਿਣੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਚੈਨਲ ਦੇ ਮਾਧਰੇ ਵੀ, ਸਾਡੇ ਬੰਦੇ ਵੀ ਕਰਦੇ ਨੇ ਇਹ, ਆਹ ਜਿਹਾ ਕੁਛ ਕਰਕੇ ਹੀ ਇਹ ਬਾਬੇ 1,00,000,000 ਰੁਪਇਆ ਕਮਾ ਗਏ। ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਇਹ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸੁਚੇਤ ਕਰਦੇ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਗੱਲਾਂ ਤੋਂ ਸੁਚੇਤ ਹੋ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਵੀ ਇਹ 'ਚ ਹੋਇਆ ਕੀ, ਮੈਂ ਕੀ ਕੀਤਾ, ਇੱਥੋਂ ਨਿੰਬੂ ਚੱਕਿਆ, ਇੱਥੋਂ ਮੈਂ ਚਾਕੂ ਚੱਕਿਆ, ਨਿੰਬੂ ਕੱਟਤਾ, ਕੀ ਹੋਇਆ, ਸਿੰਪਲ ਨਿੰਬੂ ਖਾਸ ਕਰ। ਪਰ ਉਦੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਕੀ ਕੀਤਾ, ਮੈਂ ਇੱਥੋਂ ਚਾਕੂ ਮੇਰੇ ਹੱਥ 'ਚ ਚੱਕਿਆ ਅਤੇ ਆਹ ਮੈਂ ਰੁਮਾਲ ਚੱਕਿਆ, ਮੈਂ ਕੀ ਕੀਤਾ, ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਿਆ ਵੀ ਇਹ ਰੁਮਾਲ ਸਾਫ, ਰੁਮਾਲ ਨਾਲ ਚਾਕੂ ਸਾਫ ਕੀਤਾ, ਚਾਕੂ ਸਾਫ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਇਹ ਇੱਥੇ ਹੇਰਾ ਫੇਰੀ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਹੈ, ਇਹ ਮੇਰੇ ਇਸ ਰੁਮਾਲ ਨੂੰ ਕੈਮੀਕਲ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ। ਜਿਹੜਾ ਨਿੰਬੂ ਹੈ ਇਹ ਐਸਿਡ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਇਹ ਕੈਮੀਕਲ ਅਤੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਆਹ ਨਿੰਬੂ ਕੱਟਿਆ ਤਾਂ ਇਹ ਲਾਲ ਹੋ ਗਿਆ, ਰੰਗ ਬਣ ਗਿਆ, ਇਹ ਖੂਨ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਇਹ
उस रसायन का तो इस एसड का क्रिया कह लो रिएक्शन कह लो वो करके ये जरा सी ये बदल गया। तो ये पिछे कोई चमत्कार नहीं, कोई मंत्र नहीं, जादू नहीं, कख नहीं गा ये विज्ञानिक है। ठीक है, पर जो ये चीज़ हमने बाबियां का पता है पर आम लोगों नहीं पता गा। जो हम इतने असी किसी ऊँ भी बिठा के सामने करके दिखा दिए तो बंदा आ जी चीज़ है इनू देख के दहशत आज डर जूगा भी आ की इन्ना खून। बिल्कुल, मैं खुद डर गई सी ये चीज़। सो इस करके जो है बाबे पानी नाल दीवे जला देंगे ने गे, उदा का भी कुछ थोनू पता है जानकारी है कि किमें बाबे जड़े ने गे वह पानी नाल दीवे जला देंगे? हाँ जी, मैं थोड़ा यही गल दसनी चाहना है कि असल बाबे साढ़े मूहे खड़े क्यों ने गे, क्योंकि जेड़े वह चमत्कार करके दिखाते हैं जिन्हों गैबी शक्तियां कहें जिन्हों चमत्कार कहें तो उन्हों बारे सानू सारिया बारे पता है, असी सारिया कर लें। तो बाबिया ने भी इस गल का पता भी तर्कशील वाले सारा कुछ जानते हैं ताइयो साढ़े मूहे खड़े ने भी किमें यह करते जगाते ने। आ हुण मेरे को दीवा पिया खाली है, आ मेरे को एक बत्ती है, आप दीवे च रख ली। हुण बाबे की करते हैं, लोग बाबियां कोले बैठे ने, लोग बैठे इकट्ठे होए, बाबे ने कहा भाई ऐ कर जोत जगा दे दीवा जगा दे आपदे चेले नूं। चेला कहिंदा बाबा जी तेल तां है नहीं। बाबा कहिंदा फिर ऐ कर वो तो पानी की गड़बी भर लै यार, पानी पा दे दीवे च, मैं मार दिना मंत्र। लोग हैरान हो जाते हैं भी बाबा पानी आ तुहाडे सामने, मैं थोनू माड़ा जिहा पी के दिखा देना आम नॉर्मल पानी है। बिल्कुल नॉर्मल है, तुसी पानी पी रहे होंगे तो पहला मैं हाथ ला के देखिया तो बिल्कुल नॉर्मल पानी है। हुण असीं की करना हैगा ये पानी जिहड़ा हैगा आ लो जी आपां दीवे च पाता। हुण आम तौर पर की हुंदा कि दीवा ज़्यादा सरों के तेल ना जगूगा जा घ्यो ना जगूगा, मतलब ऑयल चाहिए है, पर बाबे ने की कर बाबे ने पानी पाया ये लो जी पानी ना दीवा जगा पानी ना दीवा जगा। जे हुण मैं यही भगवा चोला पा के गल च पाई होंगी माला तो मेरे को एडी ढेरी लग जानी नोटा की। बिल्कुल बाबा जी ने देखो जी पानी पाया और मनन तैयार नहीं होंगे लोग भी पानी नाल भी दीवा जग जाता है। चमत्कार नहीं पिछे भी विज्ञान काम करता है। हुण जे असी बाबे नूं कह दिए तुसीं भी आ जिहड़ी बत्ती मैं विच रखी है, मैनूं कोई कह दे भी भाई आह बत्ती जिहड़ी सीगी मेरे कोले कॉटन पई है आ रूम पई है, तुसीं कह दिओ भी सर आह रूम दी बत्ती वट के दुबारा जगाई नहीं जगदी? नहीं जगेगा ना बाबे तो जगे। असल इहदे पिछे चमत्कार की जिहड़ा बाबा साबित करदा की करदा हैगा कुछ नहीं, बत्ती स्पैशल बनाई हुई है इसे रूह की बनाई हुई है तो ये उत्ते बत्ती उत्ते जी मोम लगी हुई है वो मोम अच्छी जी है तागे तो मोम लाई हुई है वो इस ढंग बना गई है बत्ती तो इदा दत्तियाँ बाबे को बनाई होंगे। सो ये पिछले कोई चमत्कार नहीं है, कोई गबी शक्ति नहीं, विज्ञान काम करता, साइंस काम करती। एक दुध का गिलास जो दुध का कप हैगा वह पै साडे सामने तो ये तो की करके दिखाओगे? हाँ जी, ये आम तौर पर बाबे की करते हैं भी कुछ चीज़ को गायब करता, जिवें एक थोनों मैं दस दें बहुत साल पहला इधर बंगलौर गए एक बाबा सीगा मर गया हुण बहुत साल हो गए लिया वो बड़ा सारा चोला पा के रखदा सीगा जुंडे जे ताहुण बड़े बड़े खड़े सीगे उहदे, वो हवा दे विच चीज़ां पैदा करता सी जदों उहदे सरदालू उहदे लोक जिहड़े उहदे आउंदे सीगे मूहरे बह जांदे सी ऐं करके हत्थ मारदा, वो हवा जो चैनी पैदा करती, हवा दे विचों जिहड़ी हैगी अंगूठी पैदा करती, रसगुल्ले पैदा करते, कई बार फल भी देते होंगे ने एवं हवा के फट के मैं देखो फल भी देता। असल की है वो असी भी कर लें लेकिन मेरे कमीज उदा का पाया हुआ वो चोला होंगे बड़ा तो सारा इतों तक होंगे चोला वो। ठीक है, तो सारा कुछ मतलब जो है पहले तैयार ही होंगे करना है उसी सारा कुछ आटोमैटिक बनी होंगी तो हाथ जाती है राख बनाती वो राख गोलियां बना के पहले रखिया होंगे ने वो सारी आइटम साढ़े को होंगे वो हाथ के होंगी है फिर ए करी मली मल के राख बना। सो सारा कुछ ये पिछे जी प्रैक्टिस कम कर रही है, विज्ञान कम कर रहा है, साइंस कम कर रही है, चमत्कार कोई नहीं है। इस तरह ये चीज़ा गायब करनी है तो आ जरा मेरे को है एक कागज़ है खाली, आप की करना है कि इस कागज़ नू फोल्ड कर लें थल्ले आप बंद कर लें।
हूँ यही जिमें मैं चैनल से मैं सारा कुछ सीधा दिखाई देना तुम्हें भी आ जड़िया जिन्हें भी करके दिखाई देना जिम्मे हम आ कर कुछ भी करेगा यह बाबे फिर उदो की करते हैं बाबे अंदर ध्यान होने का पखंड करते हैं अखा मिचलियां बंद हो गए माला ला गए फिर होर कुछ कर लगे परमात्मा नाल मेल करन दी गल कर दा पखंड करते हैं तो लोगों ने लगता भी हाँ हूँ मतलब सीधा जो पता नहीं कितने कोई फोन ला रखे बाबे ने तो पर यह जहाँ कुछ नहीं होंगे गा सारा कुछ उन्होंने करने का एक ढंग होंगे आ हूँ तुहाडे सामने भरया होया दुध मग भरया होया आपां नूं की करना है भी इहनूं जिहड़ा इहदे विच पाउणा है दुध कागे दे विच ते वो हुण लोकां नूं ये लगता भी बाबा बड़ा मतलब पहुंचा होया जी बाबे ने बड़िया मतलब भगतियां कीतियां भोरियां जिहड़े कि जी बाबे ने करिया छिले कढ़े होर कढ़े किसे कोले कख नहीं गा ते सब तो वड्डी गल तो यह हैगी भी इह घरां तों भज्जे होए बेलड लोग ने जिन्हां कोल आपदियां कबीलदारियां चलियां ने आपदे घर समय से जाके कोई सेवा च बह गया कोई कितने बह गया जाके साध बन गए तो कुछ यह जे ट्रैक तो यह जे कम सीख ले सीखने के बाद लोगों के जो दिखा के तो लोगों पर मारे तो लोगों मगर ला लिया लो जी आ थोड़ा जहा दुध बचा बाकी सारा जिहड़ा सी कागज़ दे विच चलिया गया हुण इन्हें की करना बाबे ने हुण मैं थोड़ा थोड़ा जिहा बाबे ट्रैक करदा मैं अखा जमीच के अच्छा फिर एक होर है बाबे बुल जे फरकाउंदे आ अपने लगता तो बुल फरक दे भी हूँ किड़ा मंत्र पढ़िया की मंत्र पढ़ रहा कोई पता नहीं किसी को जो बाबे ने कहते मंत्र पढ़ के सुना दे बाबा भी सुना भी नहीं सकता मंत्र कोई है ही नहीं गा तो हूँ यही नहीं पता भी लोगों को गलियाँ कटी जाता होना ये की करना है जी मंत्र पढ़िया हवा वो करीता हूँ ये तो कुछ भी कह लो तुम किसी का ना ले लो किसी का वो कर लो ठीक है ये तो 1 2 3 कह लो ये तो उड़ा उड़ा कह लो ABC कह लो कुछ कह लो कोई फर्क नहीं पैंदा इन गल्लां नाल क्योंकि ये पिछले साइंस काम कर दिया हेरा फेरी है धोखा चलाकी है वो मैं भी करी जाना इतने तो बाबे भी करी मैं लोगों को दसी जाना भी लोगों बचो इन्हों तो बाबे कहते भी आ जाओ साढ़े को चमत्कार है आ लो जो दुध जरा इस गैब हो गया दुध फल हो गया ये पिछले बस ये भी उदा हूँ कई बार ये लगता है भी पता नहीं आह जो है कागज़ है कागज कोई थैली बनी होगी जो गिलास कर भी थैली चलिया गया आप भी भरम कढ दें लो जी इतने मैं थोड़ा एक चीज़ दसनी चाहना है आ जोड़ा है जग एक साढ़े ना समाज के साढ़े लोगों एक है भी बंगाल के काला जादू है उत्थे बहुत सारिया कहानियां जी काल्पनिक कहानियां जी बंगाली बाबे भी कह हाँ बंगाली बाबे तो बैठी है जी उस चैनल से आ रहे हैं अजक उन्होंने बंगाली बाबे की बड़ी ऐड आ रही है थले इश्तहार आ रहे हैं हरेक थान के TV चैनल से होर सोशल मीडिया से बड़ा कुछ आता है थले बाबे का नंबर भी दिता होंगे भी कारोबार च वाधा सौतन दो छुटकारा मन चाह प्यार लव मैरिज विदेश यात्रा नौकरी के इन्ना कुछ गल्ला लिख के हूँ सारिया गल् बंद प्रभावित कर दें सो इन्हों बचने की जोड़ा हूँ आ जरा की है मैं वो जो गल कर रहा है भी जो कहते बंगाल काला जादू है बंगाल कोई काला पीला जादू नहीं चिट्टा जादू नहीं कुछ नहीं गा उ लिया गया असल के है कि जोड़े हम तुम देखने बड़े बड़े जादूगर स्टेज शो करते हैं वो आइटम दिखाते सारा कुछ दिखाते हैं वो सारिया आइटम बनिया बनाइया होंगे ने आ जरा जग है ये भी मैं बंगाल तो मंगाया है कलकत्ते तो मंगाया डाक राही ठीक है कोरियर राही आया मेरे को आम ये वो जग नहीं गा जिद आप जूस पीने रेहड़ी दुकान पर खड़ के वो जग नहीं गा ये स्पैशल जग है 450 रुपये का जग है स्पैशल बनया हुआ है तो इतने मैं दिखा देनी चाहना ये नाल लिया के थोड़ा थोड़ा मैं एक्सप्लेन भी कर देना भी ये जो जग है ये की होगा ये देखो जी डबल लो जी ये फिर भर गया तो बाबे को भी होंगे ये हूँ आम लोगों को पता नहीं भाई ये कलकत्ते तो मंगा पैदा तो फिर बाबा फिर कलकत्ते वाला जो कालू जादू काला जादू जोड़ा है वो ही दस भी काला जादू है कलकत्ते कुछ नहीं गा उत्थे लिया सो इन्हां पिछे सर विज्ञान काम करता कला काम करती है तो इस कला हुण वो मतलब चमत्कारा जोड़ लेंगे है तो असी इस कला लोगों के सामने करके दिखाने और उस तो बाद असी बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं थोड़ा चैनल वालों का कि जिन्होंने एक एक जरिया बनया व्डे पद्धर से लोगों को गल जाऊगी तो असी उम्मीद करते हैं भी लोग इन चीज़ों सुचेत होणगे इन सीखणगे तो इन पखंडी बाबियां की लुट का शिकार होने तो बचणगे इसी साढ़े नाल जसवीर सोनी जी जिन्होंने कि बहुत सारे चमत्कार करके दिखाए कि किमें भोले भाले जिहड़े लोगों नू बाबे हुंदे ने पखंडी बाबे हुंदे ने गे वो गुमराह करते हैं गे जां फिर उन्हां नू मूर्ख बनाउंदे ने गे अजिहियां होर वीडियोज़ के लिए तुसी जुड़े रहो NRI पंजाबी TV दे नाल।